सैमवी और सैमवी प्लस सिरप में क्या फ़र्क है? तो सैमवी सिरप में सिंपल आइवी लीफ एक्सट्रैक्ट शामिल किया गया है जो कि खांसी को दूर करता है, लेकिन सैमवी प्लस सिरप में आइवी लीफ एक्सट्रैक्ट के साथ 3 मज़ीद इंग्रेडिएंट्स ऐड किए गए हैं। इस सिरप के फ़वाइद सैमवी सिंपल सिरप से ज़्यादा हैं, यानी कि ये ज़्यादा इफ़ेक्टिव है खांसी, सीने की जकड़न, बलगम को दूर करने के लिए। आप चलते हैं सैमवी प्लस सिरप की डोज़ की तरफ। तो बच्चों में इसकी अगर 6 साल से कम उम्र के बच्चा है तो उसमें 2.5 ml यानी कि हाफ़ टी स्पून दिन में 2 दफ़ा यूज़ करना है। 6 से 12 साल के बच्चों में 5 ml यानी कि 1 टीस्पून 2 टाइम्स डेली यानी कि दिन में 2 दफ़ा इस्तेमाल करने हैं। 12 साल से बड़ी उम्र के बच्चों के लिए और एडल्ट्स के लिए यानी कि 18 साल से बड़े उम्र के लोगों के लिए 5 ml यानी कि 1 टीस्पून दिन में 3 दफ़ा यूज़ करना है।